हेलो फ्रेंड्स, हाय। आज हम पेट्स एनिमल्स का नाम सीखेंगे, मतलब पालतू जानवर का नाम सीखेंगे हिंदी टू इंग्लिश में। आओ अभी शुरू करते हैं। घोड़ा, इसे इंग्लिश में हॉर्स बोलते हैं। गधा, इसे इंग्लिश में डंकी बोलते हैं। ऊंट, इसे इंग्लिश में कैमेल बोलते हैं। बैल, इसे इंग्लिश में ऑक्स बोलते हैं। भैंस, इसे इंग्लिश में बफेलो बोलते हैं। बकरी, इसे इंग्लिश में गूट बोलते हैं। बिल्ली, इसे इंग्लिश में कैट बोलते हैं। सुअर, इसे इंग्लिश में पिग बोलते हैं। बंदर, इसे इंग्लिश में मंकी बोलते हैं। खरगोश, इसे इंग्लिश में रैबिट बोलते हैं। गाय, इसे इंग्लिश में काऊ बोलते हैं। कुत्ता, इसे इंग्लिश में डॉग बोलते हैं। भेड़, इसे इंग्लिश में sheep बोलते हैं।